विंटर का सीजन अपने साथ लेकर आता है ढेर सारी बीमारियां और उनमें से खास करके कफ एंड कोल्ड। और अगर आपके घर में छोटा बच्चा है तो फिर तो ये आपके घर में लगा ही रहता है। और हर सर्दी जुकाम में आती है एक कफ सिरप, जो खत्म होने के बाद उसकी बोतल जाती है डस्टबिन में। तो इस बार मैंने सोचा कि कफ सिरप की जो बॉटल्स हैं उनको डस्टबिन में फेंकने की जगह अपने सेल्फ पे सजाऊं। बट कफ सिरप की बॉटल सेल्फ पे, वो कैसा लगेगा? तो इसीलिए मैंने बनाए हैं ये सब छोटे छोटे से सुंदर प्लांटर या वास, जिन्हें हम आसानी से अपने सेल्फ पर सजा सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया?